अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डमेली बर्ड्स। हाँ जी, तो गाइस सीन पॉट कुछ ऐसा है कि मौजूद है उस्ताद दिल साहब की छत के ऊपर। ठीक है, और ये किसी का ना बेबी पिजन आया हुआ है हमारी छत पे। ठीक है जी, छत पे अभी दूसरों की छत पे बैठा हुआ है, अपनी छत पर भी आएगा। ये दाना शाना फेंक रहे हैं, देखना अभी कैसे आता है। ये सारे नीचे उतरेंगे। ठीक है, उसने भी उधर से जनाब उड़ना है और इधर आके इन कबूतरों में बैठ जाना है। ये देखना बस अभी आएगा, अभी आएगा। रंगों में डूबा हुआ है जनाब। ये नीचे अपने कबूतर जनाब दाना शाना खा रही हैं। वो अंदर ब्रीडर कबूतर हैं सारे। तो आज बाजरा सट्टो ना माड़ा जा, क्योंकि अपने बाजरे का सुनने ना वो सामने बैठा हुआ है जनाब। ये आज शहजादे, आज तेरा इंतज़ार है। माशाल्लाह चिड़ी मारी हो रही है। इधर देखना, ये पता नहीं किस वजह। आज आज उत्तर वीडियो लंबी ना करा। चले जैसे ही आता है इधर कबूतरों में फिर इसको पकड़ करते हैं, मतलब जैसे ही आता है ना अपने कबूतरों में फिर आपके साथ शेयर करते हैं। किसना एक मिनट। हाँ जी, तो गाइस बिल्कुल जाल के ऊपर बैठने ही लगा था, जाके उधर जाके पाँव लगा दिए इसने, तो आ जाता है ये भी। ठीक है, इनको देखेगा ना दाना शाना खाते हुए फ़ौरन इसने आना है। या मैं ऐसे करता हूँ भी जाके उधर बैठ जाता हूँ कोने में, फिर जैसे ही आता है तो फिर कोई एक्शन लेंगे हम। मैं इधर आके बैठ जाता हूँ, वो बैठा हुआ नज़र आ रहा है जनाब। ले जी गाइस, ये इधर पानी भी बाहर रखा है कबूतरों के पीने शीने के लिए। असल में अंदर से सफाई कर रहे हैं, इसलिए सारे कबूतरों को बाहर रखा है, नहीं तो दाना शाना खिला के अंदर बंद कर देने थे। ठीक है जी, तो ये ऊपर भी बैठे हुए हैं, इधर नीचे भी हैं। माशाल्लाह रौनक लगी हुई है। और वो भाई साहब किसी के आए हुए हैं, देखो इधर आते हैं नहीं आते, क्या बनता है इनका। ओए आ जा, ज़्यादा देर ना करा, वीडियो लंबी हो रही है, जल्दी कर, आ जा आ जा आ जा आ जा, देर ना लगा। चलें जी, जैसे ही आता है फिर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ वीडियो। हाँ जी गाइस, सीन पार्ट कुछ ये है कि मैं वीडियो बनाना भूल ही गया था ना। वो वाला पिजन पकड़ने हुआ है, दो कबूतर और आए थे छत से घूम के चक्कर वगैरह लगा के गोल हो के जनाब आके निकल गए हैं। ठीक है, तो अब हम ये सारे कबूतर अंदर बांध कर दिए हैं। ठीक है, ये माशाल्लाह देख रहे हैं रौनक लगी है। ये सोच के शौक इंशाल्लाह इन कबूतरों से करेंगे। इधर भी ये पिजन निकले हुए हैं, 1 2 3 4 5 6, इधर भी काफ़ी सारे हैं। ठीक है, तो उनको भी उस तरफ करेंगे इंशाल्लाह। और असवज का शौक इंशाल्लाह ज़ोर शोर से खेलेंगे। तो बका यही है जनाब, आज कोई नहीं पकड़ने हुआ, वही है जो अपनी तरफ गए थे। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगे तो बुरा लाइक शेयर कमेंट करना है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना। मिलेंगे इंशाल्लाह से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।